साथियों, सरकार गरीबों के लिए प्रधानमंत्री आवास योजना बना रही है, लेकिन इसका लाभ वही लोग ले पाते हैं जिनके पास अपनी ज़मीनें हैं। लेकिन बहुसंख्यक गरीब आबादी के पास ज़मीन नहीं है, तो प्रधानमंत्री आवास का लाभ उन्हें कैसे मिल सकता है। साथियों, सरकार एक काम कर सकती है। सबके लिए ज़मीन खरीदना तो संभव नहीं है, मगर जो रेसिडेंशियल अपने लिए लोग घर बनाते हैं, उनके घरों पर 3 या 4 तल्ला के बाद सरकार इस तरह से प्रधानमंत्री आवास योजना बना करके गरीबों को घर दे सकती है। इतना ही नहीं, जो फ्लैट बन रहे हैं उसके सबसे ऊपरी तल्ले पर भी इन गरीबों के लिए घर बना सकती है। तो साथियों, इस प्रकार से गरीबों को घर देने के लिए सरकार की जो व्यवस्था है वह संभव हो सकता है, लेकिन सरकार इसके लिए अग्रसर हो, इच्छुक हो, तभी ये संभव हो पाएगा। ज़मीन की समस्या से मुक्ति मिल सकती है।